हमारे YouTube चैनल घर का वैद में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे देश में कोरोना की सेकंड स्टेज अपनी चरम सीमा पर है और दिन ब दिन बहुत सारे कोरोना के मामले जो है सामने आ रहे हैं। ऐसे में हमारा फ़र्ज़ बनता है और आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप अपना और अपने परिवार के स्वास्थ्य का अच्छे से ध्यान रखें। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कफ, खांसी और फेफड़ों के इन्फेक्शन से कैसे बचें। इनसे बचने के कुछ घरेलू उपचार। दोस्तों, सबसे पहले हम लेते हैं कच्चा लहसुन। ये देखिए दोस्तों, कच्चा लहसुन हर रोज़ 1 या 2 कली कच्चे लहसुन की सुबह खाली पेट खाएं। इससे क्या होता है, खांसी और कफ जो है लहसुन हमारे शरीर के अंदर नहीं जमने देता और फेफड़ों को जो है इन्फेक्शन से बचाता है। दूसरा है दोस्तों सौंफ का पानी। सौंफ के बहुत सारे फ़ायदे तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिए थे। आज ये देखिए दोस्तों, सौंफ का जो है पानी, वो इसका एक और फ़ायदा, ये बहुत ही अच्छा फ़ायदा है। क्या, सौंफ के पानी से जहाँ एक तरफ हमारे शरीर की चर्बी जो है जल्दी से बर्न होने लगती है या पिघलने लगती है, उसी तरह से ये सौंफ का पानी जो है हमारे फेफड़ों को इन्फेक्शन से बचाता है, कफ को दूर रखता है और खांसी भी नहीं होने देता। दोस्तों, तीसरा है आंवला, सूखा आंवला। सूखा आंवला दोस्तों, सूखा आंवला ये देखिए दोस्तों, इस तरह का होता है आंवला। मैंने खुद घर पर इसे पीस कर बनाया हुआ है। दोस्तों, सूखा आंवला लेने से हर रोज़ या तो आप इसे खाली पेट ले लीजिए या आप शाम को खाना खाने के बाद लेने से ये जहाँ एक तरफ हमारे शरीर के पाचन तंत्र को सही रखता है, उसी तरह से ये इसमें विटामिन सी की बहुत ज़्यादा मात्रा होने से जो है ये कफ को दूर रखता है और खांसी नहीं होने देता और हमारे फेफड़ों को इन्फेक्शन से भी बचाता है। दोस्तों, वैसे तो आंवले के गुणों पर एक पूरी बुक लिखी जा सकती है और इसे डॉक्टर प्लांट भी कहा जाता है, जो कि बिल्कुल भी गलत नहीं है। ये बहुत सी बीमारियों से हमें बचाता है। ये हमारे बालों के लिए और हमारी त्वचा के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों, ये थे मेरे आज के कुछ घरेलू टिप्स। अगर आपको मेरी जानकारी, मेरे ये टिप्स अच्छे लगे हों तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और दोस्तों, यदि आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो मेरे चैनल घर का वैद को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों, अपना और अपने परिवार के स्वास्थ्य का अच्छे से ध्यान रखें घर पर ही। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, स्टे हेल्दी एंड बी हैप्पी।